कविता है वो एक तरफा प्यार पर आधारित है और कविता का शीर्षक है एक बार फिर अनजान बनते हैं। एक अनजाने ने फिर दस्तक दी, दिल ने एक बार फिर ठहरने का इशारा दिया। शायद वो भी किसी अनजान की तलाश में था, शायद मैं भी किसी अनजान की तलाश में थी। तलाश तो पूरी हुई दोनों की, पर ना जाने क्यों अधूरी रह गई। एक अनजान गली में दोनों का अचानक मिलना हुआ। दोनों ही इस बात से वाकिफ ना थे कि जिस अनजान से वो पल भर मुस्कुरा के बात कर रहे कहीं वो दिल पर दस्तक ना दे बैठे। तो कहानी की शुरुआत कुछ यूं होती है, हर कहानी की तरह एक राजा और रानी होती है। एक सूनी सड़क पर यूं अनजान से मिलना न जाने क्यों दोनों को ही गलत ना लगा। कुछ मीठी बातें उसने मुझसे करी, कुछ मीठी बातें मैंने उससे करी। उन मीठी बातों में मैं कुछ इस तरह भूल सी गई कि अपने बीते गमों को कुछ समय के लिए भुला सी गई। इस कहानी में राजा तो वो होता है पर रानी मैं नहीं होती। इस राजा की रानी कोई और थी, वो किसी और का था, इस बात का मुझे मलाल था। एक रिश्ता ऐसा बन गया था जो ना हासिल हुआ मुझे, ना उसको पा सकती, ना उसे अपना कह सकती। मोहब्बत नहीं हुई थी पर उससे बात किए बिना दिन नहीं गुजरता था। एक प्याली फीकी चाय की भी शहद जैसी मीठी लगने लगी थी, हाँ मेरे जिस्म से उसकी खुशबू महकने लगी थी। 24 पहर साथ रहने के बावजूद भी न जाने क्यों समय हमेशा कम ही महसूस होता था। उगते हुए सूरज और ढलती हुई शाम को एक आसमान की चादर में देखा है मैंने, हाँ चांदनी रात में कुछ मीठी बातें भी करी है मैंने। वो पहला शख्स था जिसको मेरी चुप्पी से एतराज था, उसके कंधे पर सिर रखकर न जाने क्यों सुकून मिलता था। वो पास रहता था तो दिल हमेशा खुश रहता था। पल भर की दूरी भी न जाने क्यों बर्दाश्त सी नहीं होती थी, पर क्या करूं वो हक नहीं था कि उन दूरियों पर मैं लगाम लगा सकूं। वो जाता था तो दिल कहता था मत जाओ, वो पास आता था तो दिल कहता था यहीं ठहर जाओ। उसको तकलीफ में देखकर न जाने क्यों दिल घबराने लगता था, उसकी हंसी में न जाने क्यों दिल हंसने लगता था। वो मेरी गोद में जब अपना सिर रखता था तो दिल करता था जी भर के निहाल लूँ उसे, न जाने फिर कब मौका मिले मुझे। हाँ थोड़ा प्यार उसको भी हुआ था मुझसे, वरना यूं ही इतना समय मुझ पर जाया ना करता। वो माने या ना माने इस बात को, ये तो खैर उसकी मर्जी है। उसके दिल पर मेरे भी प्यार की थोड़ी सी दस्तक हुई थी, ये बात 100% सच्ची है। मैं चाहकर भी उसकी नहीं हो सकती, वो चाहकर भी मेरा नहीं हो सकता। मुझको उसके प्यार ने रोक दिया, उसको उसके प्यार ने रोक दिया। हाँ दिल रोता था मेरा जब मैं उसको किसी और के साथ देखती थी, हाँ दिल रोता था मेरा जब मेरी उससे बातें नहीं होती थी, हाँ दिल रोता है मेरा आज भी कि वो मेरा नहीं किसी और का है। उसके साथ बिताए हर लम्हे एक मीठी याद सी बन गई थी, एक आदत सी बन गया था वो मेरी। खुद से सवाल था कि क्यों नजरें नहीं मिला पाती मैं उससे जब वो मेरे करीब होता था, फिर क्यों अक्सर मेरी नज़रें उसको ढूंढा करती थी जब वो किसी और के करीब होता था। वो मेरी ज़िंदगी के खास पन्नों में आकर लिख गया अपने आप को कुछ इस तरह कि नाराज़ भी होती थी मैं उससे, वो मनाता भी था मुझे। वो नाराज़ भी होता था मुझसे, मैं मनाती भी थी उसे। चार दोस्तों के बीच अक्सर नज़रअंदाज करता था वो मुझे, इस बात से खफा रहती थी मैं। अकेले में आके मनाता था, कहता था तू खास है मेरे लिए, ये बात मुझ तक रहने दे, औरों को बताकर यूँ खुद पर उंगलियाँ ना उठाया कर। हाँ पता है मुझे चले जाएगा वो भी दूर किसी दिन मुझसे, दिल चीख चीख के कहना चाहता है कि सुनो ना मत जाओ ना। उसको अपने सीने से लगा के रखना है, उसके सीने से खुद को लगा कर रखना है। क्यों खुद के जज्बातों पर काबू ना कर सकी, क्यों अनजाने से दिल लगा बैठी मैं। बस अब एक ही बात है जो कहनी है उससे कि सुनो ना, एक नई शुरुआत करते हैं, चलो ना एक बार फिर अनजान बनते हैं।